तो भाई ऐसा क्या खास है हमारे चेनसो डेविल वाली सीरीज में डेंजी के पास, जो सारे के सारे उसके पीछे पड़े हुए हैं। इवन माकिमा भी उसके पीछे पड़ी हुई है। अब आप लोग तो कहोगे भाई माकिमा उससे प्यार करती है इसलिए उसके पीछे पड़े। अजी घंटा मेरा वो उसका काटने पे तुली है भाई, आप लोगों ने भी मांगा नहीं पड़ी है। खैर मैं बताता हूँ उसके पीछे का राज। तो राज ये है कि जितने भी हमारे डेविल है ना, वो सब एक साइकिल में है भाई। कि जैसे कोई अर्थ पे मरेगा तो वो हेल में जिंदा, कोई हेल में मरेगा तो वो अर्थ पे जिंदा। तो आप लोग कहोगे तो भाई ठीक है, इससे डेंजी का क्या मतलब। देखो भाई डेंजी के अंदर है पोचीदे का दिल, जो कि एक चेनसो डेविल है। अगर उसकी चेनसो से एक भी डेविल मरता है ना, तो ना भाई वो हेल में जिंदा हो पाएगा ना अर्थ पे। मतलब उसका पत्ता डायरेक्ट कटने वाला है भाई, इसीलिए सारे के सारे उसको मारने के पीछे हुए हैं।